जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम अपनी अजमीर टाउन की साइड पे हैं 85H पे। तो ये वीडियो आज मैं बना रहा हूँ क्योंकि पहले ये रोल अवैस भाई प्ले करते थे, तो माशाल्लाह वो उम्रे पे हैं, तो इस वजह से आज ये मैं वीडियो कर रहा हूँ। इस तरह है कि हमारी साइड की पहले एक्सीबिशन हुई है इधर, फिर हमने इसकी PCC की है, उसके बाद आज माशाल्लाह फर्स्ट ब्रिक सेरेमनी हुई है। आप देख सकते हैं काम आज शुरू किया हुआ हमने, और इसमें मैं आपको गाइड करता चलूँ कि हम ईंट जो यूज़ कर रहे हैं अपनी बुनियादों में, अव्वल ईंट यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। उसमें उसका डब देखें, उसकी पकाई देखें, उसके अलावा हम बजरी यूज़ कर रहे हैं सरगोदा प्लांट की, रेत यूज़ कर रहे हैं हम बोर की। ये काम इंशाल्लाह हमारा तकरीबन कोई 8 से 10 दिन पहले स्टार्ट हुआ था, तो आज ब्रिक सेरेमनी हुई है। इंशाल्लाह इसकी 8 से 10 दिन में बुनियादों के हम DPC लेवल तक आएंगे, तो इंशाल्लाह हम आपको आगे भी गाइड करते रहेंगे। तो इसमें टर्माइट स्प्रे हमने करवाई FMC से। उसके अलावा ये इंशाल्लाह 8 से 10 दिन तक ये कंप्लीट हो जाएगा काम। उसके अलावा DPC आएगा, इसमें एक कॉलम भी आ रहे हैं जिनकी फुटिंग वगैरह अभी, जब ये मिट्टी वगैरह यानी कि बुनियादें भरी जाएंगी, मिट्टी थोड़ी सी पोरिंग होगी इसकी, तो फिर इसमें कॉलम्स की भी आपको वीडियो शेयर करेंगे, DPC की भी वीडियो आपको शेयर करेंगे। और हमारा PPS का जो रेट है इस टाइम ग्रे स्ट्रक्चर का 3000 रुपीज़ पर स्क्वायर फीट है। PPS से कंस्ट्रक्शन की सर्विस लेने के लिए हमसे रब्ता करें। थैंक यू।